एक गांव में एक गरीब और भूखा कुत्ता रहता था। उसका कोई मालिक नहीं था, इसीलिए वह इधर उधर घूमकर बचा खुचा खाना खोजता। अक्सर लोग उसे भगाते, लेकिन वह हार नहीं मानता। एक दिन वह खेतों में घूमते घूमते एक छोटे लड़के के पास पहुंचा जो अपनी रोटी खा रहा था। कुत्ते को देखकर लड़के का दिल पिघल गया। उसने अपनी आधी रोटी कुत्ते को दे दी। कुत्ता खुशी से पूंछ हिलाने लगा और रोटी खा गया। उस दिन के बाद कुत्ता रोज उस लड़के के पास आने लगा और लड़का भी उसके लिए खाना बचाकर रखने लगा। धीरे धीरे दोनों में गहरी दोस्ती हो गई। अब कुत्ता लड़के के घर की रखवाली करता और लड़का उसकी देखभाल करता। कुत्ते ने समझ लिया कि गरीबी में भी सच्चा प्यार और दोस्ती सबसे बड़ा सहारा है।